दोनों ब्लूटूथ में सेम आवाज़ नहीं आ रहा है। आपने अपने फ़ोन से ब्लूटूथ कनेक्ट किया है बट दोनों ब्लूटूथ में सेम आवाज़ नहीं आ रहा है, आवाज़ कम ज़्यादा आ रहा है। तो अब इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। इसके लिए आपको मोबाइल की सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन होने के बाद ऊपर सर्च ऑप्शन शो होगा, इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको टाइप करना है रीसेट ब्लूटूथ सेटिंग। जैसे आप रीसेट ब्लूटूथ सेटिंग टाइप करोगे आपको स्पेलिंग सही टाइप करना है। फिर टाइप करने के बाद नीचे रीसेट नेटवर्क एंड ब्लूटूथ सेटिंग ऑप्शन शो होगा, तो आपको रीसेट नेटवर्क एंड ब्लूटूथ सेटिंग्स पर क्लिक करना है। फिर कुछ इस तरह का दिखाई देगा। ऊपर रीसेट नेटवर्क एंड ब्लूटूथ सेटिंग फिर से दिखाई देगा, फिर से आपको इस पर क्लिक करना है। देन क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना स्क्रीन लॉक डालना है। स्क्रीन लॉक डालने के बाद नीचे रीसेट नेटवर्क एंड ब्लूटूथ सेटिंग दिखाई देगा एंड नीचे रीसेट ऑप्शन शो होगा, तो आपको रीसेट पर क्लिक करना है। जैसे आप रीसेट पर क्लिक करोगे देन फिर आपके मोबाइल में जो ब्लूटूथ की सेटिंग आगे पीछे हो गई थी या सेटिंग में जो लैग या ग्लिच आ गया था, जैसे आप रीसेट पर क्लिक करोगे वो सब रीसेट हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। देन क्लियर होने के बाद जैसे आप रीसेट करोगे देन क्लियर हो जाएगा। फिर आप जब अपने ईयरबड्स या हेडफोन कनेक्ट करोगे तो आपके दोनों ब्लूटूथ में सेम आवाज़ आएगा एंड आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो आप इस तरह से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। इतना करने के बाद फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो हो सकता है आपके ईयरबड्स में फिज़िकल कोई इश्यू हो सकता है आपके ईयरबड्स अंदर से ख़राब हो गए हो या उनको रिपेयर करने की ज़रूरत हो। तो अब इस तरह से सिर्फ एक ही स्टेप से ये पता कर सकते हो एंड इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक करना, चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करना।